दोस्तों ये दोनों किसान अपने खेत में हल जोत रहे थे, तभी उनका हल एक बॉक्स में टकरा जाता है, जिससे बॉक्स जमीन से बाहर आ जाता है और हल वहीं रुक जाता है। फिर आगे वाला किसान बोलता है, क्या हुआ, क्यों हल रुक गया? फिर पीछे वाला किसान उस बॉक्स को उठाकर हिलाता है तो उसमें कुछ हिलने की आवाज आती है। फिर बोलता है, मुझे तो खजाने वाला ये बॉक्स लग रहा है, और उस बॉक्स को साइड में फेंक कर आगे वाला किसान से बोलता है, भाईजान तुम यही रुको, मैं अभी आ रहा हूँ, और वहाँ से चला जाता है। फिर दूसरा किसान सोचता है, कोई न कोई तो चक्कर है, ये ऐसे यहाँ से नहीं गया, और उसका पीछा करने लगता है। इधर दूसरा किसान बॉक्स को उठाकर उसे खोलने लगता है। दोस्तों बॉक्स में से कुछ ऐसा चीज निकला उसे तो देखकर आपके आंखों पर विश्वास ही नहीं होगा, लेकिन उससे पहले बजरंगबली का नाम लेकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों लास्ट में इस बॉक्स में बहुत सारा सोने का सिक्का होता है, जिसको देखकर किसान काफी खुश हो जाता है।